गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, चलिए घूमने चलते हैं। तो गाइस चलते हैं। जी गाइस, क्लास राजा का तालाब है गाइस। ये एक राजा ने बनाया था। आराम से चलाना। तो गाइस हम बाबा दयाल जी की डाल रहे हैं। चलिए फ्रेंड्स इंतजार करते हैं। बाबा दयाल जी के पास वाइडी में पहुंचने वाले हैं। यहाँ पे हम बाबा दयाल की वाइडी लीची पानी में ये देखो। ये देखिए कितना अच्छा शांत मंदिर है। मुझे लगा कि दूसरा मंदिर है। मुझे लगा ये दूसरा वाला मंदिर है। ये देखिए पटाम हरे हरे खेत। चलिए अंदर जाकर माता देखते हैं। श्री सद्गुरु बाबा लाल दयाल जी महाराज की जय हो। जय बाबा। बाबा लाल जी, मेरा भी जन्मदिन आ रहा है, मुझे आशीर्वाद देना। जय बाबा लाल जी। जय बाबा लाल जी। जय। गाइस मैं आपको समाधि वाला गाल दिखाता हूँ। ये और माता देखने लगे हैं। गाइस तो मैंने बताया था कि आया और मुझे बिस्किट मिला है। ये देखिए। और फ्रेंड्स हम बाबा लाल जी की दूसरे मंदिर में जाएंगे। चलिए। तो गाइस कहावत भी है, जिसने नहीं देखा लाहौर वो देखे कलानौर। हम कलानौर से ठाकुर के लिए चल पड़े हैं। तो चलिए मेरे साथ। गाइस हम पहुंचने ही वाले हैं रिहानपुर में। ये देखिए पचाम का कटर, मक्की की रोटी और सरसों का साग। क्या बात है, क्या बात है। लस्सी का गिलास। क्या बात है, क्या बात है। देखते हैं क्या कितना रस है। वहाँ पे पार्किंग में बहुत सारी गाड़ियाँ लगी हुई हैं। तो मतलब इनके बहुत ही ज़्यादा रश होगा। तो आइए चलते हैं, देखते हैं। गाइस हम माता देखने जाएंगे। आइए तो मेरे साथ। बहुत बड़ी थी सद्गुरु। और हमने माता देख लिया है। वो लेने और हम अंधेरा हो चुका है और अभी भी हम घर नहीं पहुंचे।
आपको दिखाऊंगा। हेलो गाइस, विहान का नानी हाउस आ गया है, बट विहान तो सो चुका है गाड़ी में ही, क्योंकि हम पहुंचने में थोड़ी सी लेट हो गए हैं। गाइस, मैं बाबा लाल जी के गया था तो मुझे बहुत ही आनंद आया था। गुड नाइट गाइस।